आर के बाइक मैकेनिक में आपका स्वागत है। स्प्लेंडर BS6 चेन टाइमिंग चेन का जो प्रॉब्लम है उसका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला खोलेंगे मैग्नेट और उसके लिए लगाएंगे मैग्नेट होल्डर जो इस नट को खोलने के लिए स्टे करता है, और लगाएं इसका स्पैनर। खोलेंगे और यह खुलने के बाद अब मैग्नेट खोलते हैं। उसका पहले वाला जो HF में लगता था ना, वही स्पैनर लगाएंगे। ये रहा, खुल गया ये भी। लेंगे 1 वे स्पॉकेट का सपोर्ट क्लैंप जो 8 नंबर बोल्ट रहता है। स्टार्टर स्पॉकेट का लॉक एक खोलते हैं और इसके बाद चेन और स्पॉकेट को बाहर निकालते हैं। अब निकालते हैं मैग्नेट चाबी। ये रहा, निकल गया। और इसको बाहर निकालो और यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो टाइमिंग चेन आर्म जो है पूरी तरह से घिस गया है। ये किस लिए घिस गया है कि ये टाइमिंग चेन आर्म जो है बेंड होके इस तरह हो गया है दोस्तों। इसीलिए आपकी बाइक BS6 में जो टाइमिंग चेन का साउंड जो आता है ज़्यादातर ऐसा घिसने से आता है। अब खोलते हैं स्प्रिंग का बोल्ट जो इसे प्रेशर देता है, और इसको निकालते हैं बाहर। 17 नंबर का बॉक्स लेके खोलना है। और ये आ गया बाहर। इसका जो टाइमिंग चेन आर्म है BS6 का और BS4 का बहुत ही अलग है। ये देखिए दोस्तों, इसको चेंज कर दीजिए, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होगा।